कौन है बॉलीवुड का बादशाह? मैं हूँ बॉलीवुड का बादशाह। मैं हूँ बॉलीवुड का बादशाह। अरे मैं हूँ। मैं सवाल पूछूं तेरे से? पूछो। स्वर्ग देखिए तूने? हाँ देखिए। स्वर्ग में ना गोविंदा होता है। गोविंदा ना घर छोड़ के चला जाता है और घर छोड़ के जब वो जाता है तो उसके हाथ में एक अटैची होता है। उस अटैची में क्या लिखा होता है? सिंपल, अटैची पे लिखा होता है स्वर्ग। इधर आइए। राणा विश्व प्रताप सिंह, इस थप्पड़ की गूंज सुनी तुमने? इस गूंज की गूंज तुम्हें अब सुनाई देगी। इस गूंज की गूंज सुनने के लिए आइए और देखिए स्नीजविल क्रॉनिकल। द स्नीजविल क्रॉनिकल ऑन 10 नवंबर यानी आज शाम को 6 बजे कैनवस क्लब पे। See you soon. टिकट्स बुक माय शो पर। This isn't over.